अगर आप एक मेल्टिंग मशीन यूजर हैं और इस मेल्टिंग टाइम को अगर आप कम करना चाहते हैं सो ज्वाइन एट पारस। सो इस मेल्टिंग फर्नेस की कंप्लीट डे सीरीज में हम आपको शोकेस करने जा रहे हैं हमारा फास्टेस्ट मेल्टिंग फर्नेस इलेक्ट्रिक मॉडल, जिसको हम एक रॉड टाइप मेल्टिंग फर्नेस भी बोलते हैं। क्योंकि ये जो मेल्टिंग मशीन आप देख रहे हैं सिर्फ 5 मिनट्स में अपने गोल्ड एंड सिल्वर ज्वेलरी ऑर्नामेंट्स इसमें मेल्ट कर सकते हैं, जिसका मैक्सिमम टेम्परेचर 1200 डिग्री सेल्सियस रहता है। तो इस मशीन को हम मैन्युफैक्चर करते हैं उन ज्वेलरी वर्कर्स और मैन्युफैक्चरर्स के लिए जिनको डेली बेसिस पे स्मॉल क्वांटिटी में ज्वेलरी आर्टिकल्स मेल्टिंग करने होते हैं अपने ज्वेलरी वर्कशॉप्स के लिए। इस मशीनरी में आपको मिलते हैं दो ऑप्शंस, एक डंबल रॉड यूज करने का और एक सॉलिड रॉड यूज करने का। रेगुलर वर्क के लिए आप डंबल रॉड यूज कर सकते हैं और कंटिन्यूटी बेसिस वर्क के लिए आप सॉलिड रॉड यूज कर सकते हैं। मशीनरी को ऑर्डर करने के लिए मेरे दिए गए नंबर पे कॉन्टैक्ट करके और कमेंट सेक्शन में प्राइस लिखकर इसकी कंप्लीट डिस्क्रिप्शन डिटेल ले सकते हैं।